क्या आप तैयार हैं? 13 अप्रैल 2025 को आसमान में दिखेगा साल का सबसे रहस्यमय चांद माइक्रो पिंक मून। और फिर 22 से 23 अप्रैल के बीच धरती पर बरसेगा सितारों का तूफान यानी उल्काओं की बौछार। इस बार का फुल मून सुंदर ही नहीं बल्कि माइक्रो मून भी है, यानी चांद सबसे दूर, सबसे छोटा, लेकिन रंग होगा हल्का गुलाबी, एकदम सिनेमैटिक, जो हर साल नहीं होता। यह है प्रकृति का लाइव मैजिक शो। और रात के अंधेरे में होगा लिरिड उल्का बौछार, यानी आसमान से टूटते तारे हर घंटे 15 से 20 उल्काएं बिना किसी टेलीस्कोप के देख सकते हैं। तो इस अप्रैल अपनी छत पर या किसी खुले मैदान में तैयार रहें, क्योंकि ये मौका बार बार नहीं आता और आसमान की यह कहानी सबको देखनी चाहिए। इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।